भाई मेरे पेट से आवाज आ रही है, शायद मुझे बहुत ज्यादा भूख लग रही है। क्या सिर्फ पेट में जब आवाज आती है तो हमें भूख लगती है? चलिए जानते हैं असली सच। यह है 100 डेज ऑफ रॉन्ग फैक्ट सीरीज का एपिसोड नंबर 65। देखो, पेट से आवाज आना खाली पेट की निशानी नहीं होती है। जब पेट की मसल्स खाने को पुश करती हैं तो ये आवाज बनती है। जी हाँ, और ये आवाज खाली पेट में भी चालू रहती है। इस प्रोसेस को कहते हैं बोरबोराइज्मी। अब बताओ कि प्रोटीन खाने से किडनी खत्म हो जाती है? अगले एपिसोड में बात करेंगे असली सच, इसलिए सब्सक्राइब कर लो।